हेलो गाइज, फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेशन का वीडियो है, तो आप लोग वीडियो में एंड तक बनेगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये है, देखिए मेरे पास टीवीएस कंपनी का अपाची RTR 160 BS6 FI वाली बाइक है। और बाइक का ना फ्रंट से काफ़ी साउंड आ रहा है। इस साउंड को लेकर कस्टमर जो है बाइक का अभी तक जो है उनका कहना है इसमें लगभग 10 हैंडल का बोल्डेसर चेंज कर लिया, फिर भी प्रॉब्लम इसका सॉर्ट आउट नहीं हो रहा है। तो अब इस प्रॉब्लम को कैसे चेकअप करना है, इसको कैसे सॉर्ट आउट करना है, डिटेल में कवर करेंगे। और इस बाइक से हम फ्यूल टैंक भी ओपन कर रखे हैं। सबसे फर्स्ट बात कर ले तो फ्रंट से साउंड आ रहा है। जहां कहीं भी बाइक को ओपन करवाता है तो बोलता है कि आपके बाइक का हैंडल से साउंड आ रहा है, बोल्डेसर खराब है। और कस्टमर भाई इतना परेशान है कि ओपन करवाता है, बोल्डेसर नया डाल दिया, साउंड रिमूव नहीं हुआ। फिर वो मैकेनिक बोलता है कि 1-2 रोज में आइए, बोल्डेसर सेटिंग होगा तो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ऐसा साउंड अपाचे बाइक में 99% बाइक में आ रहा है, वो भी BS4 मॉडल का बाइक में या फिर BS6 बाइक है। इन सब बाइक में ज्यादातर ये प्रॉब्लम से फेस कर रहा है कस्टमर। और ये न्यू मॉडल में अधिकतर बाइक में साउंड आ रहा है, और वो साउंड हैंडल का नहीं रहता है। वो जो साउंड आता है ना फ्रंट से बाइक में, वो रहता है फ्रंट शॉकर यानी फ्रंट सस्पेंशन से। वो ढुगुर ढुगुर ढुक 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 झरझर जैसे का जो साउंड आता है वो फ्रंट शॉकर से आता है। इस पे हमने कई ऐसे वीडियो एक्सपेरिमेंट का बना रखा है जिसको जुगाड़ टेक्नोलॉजी से साउंड को कैसे रिमूव करना है। तो अभी इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। इस शॉकर के अंदर कोई जुगाड़ उगाड़ नहीं करना है, नॉर्मल एक छोटा सा पार्ट आता है शॉकर का जिसको आपको रिप्लेस करना है और साउंड आपका 110% रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर ले तो ओपन करवाते करवाते तो भाई एक तरफ का शॉकर भी लीक कर गया है। तो अभी चलिए फटाफट से बाइक का हम फ्रंट असेंबल ओपन करते हैं। और साथ में हैंडल से भी साउंड है, कट कट का हैंडल से भी काफी नॉइज आ रहा है, क्योंकि कस्टमर बोला कि जब साउंड आ ही रहा है और बोल्डेसर बार बार रिप्लेस करे तो 1 ईयर से हम इसी साउंड पे ड्राइव कर रहा है, कुछ भी इसको नहीं करते हैं। साउंड आ रहा है उसी पे चलाते हैं, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है, झरझर झरझर कर रहा है। तब उसको हमारे बारे में पता लगा तो शॉप पे बाइक लेकर आया, वो भी रख के चला गया। और कस्टमर बोला कि हम भाई कैमरा के सामने नहीं आना चाहते हैं। तो अभी चलिए फटाफट से बाइक का फ्रंट शॉकर, हैंडल, ये सभी पार्ट को ओपन करते हैं। तो आप लोग वीडियो में एंड तक बैठिएगा। और चैनल पे नए है ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और अपाचे BS6 में ये वाला प्रॉब्लम 100% बाइक में आता है कि टाइपड कवर से हेड से इंजन ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम। इस पे भी हमने कई वीडियो बना रखे हैं। तो अभी फिलहाल चलिए शॉकर के डिटेल में समझते हैं। तो गाइज देखिए यहाँ पे बाइक का फ्रंट से हम ना हैंडल सबको ओपन कर लिए। इसमें बोल्डेसर तो नीचे वाला कट गया है, देखिए रस्ट जंग लग के इसका बोल्डेसर का बैन बच गया है। तो अब इस बाइक में ना हम बोल्डेसर तो रिप्लेस करेंगे ही, क्योंकि साउंड भी काफ़ी आ रहा था हैंडल से भी, और साथ साथ शॉकर से भी साउंड आ रहा है। हैंडल का बोल्डेसर रिप्लेस करेंगे। एंड हम बात कर लेना शॉकर से साउंड आ रहा है। तो अब इस बाइक का फ्रंट से मटर गार्ड हम ओपन नहीं किए, क्योंकि इसका जो 13 नंबर का बोल्ट लगा है ना, तो उसमें रस्ट जंग लगने की वजह से बोल्ट का 2 बोल्ट का इसका रिंच लगने वाला जो पॉइंट है वो घिस गया है। इसलिए मोटर गार्ड लगे में ही दोनों शॉकर को हम ओपन करते हैं। और शॉकर के अंदर क्या जुगाड़ करना है वो भी बतलाएंगे। और शॉकर यहाँ पे लीकेज भी है तो शॉकर का एलसील चेंज होगा, इसमें ऑयल डलेगा, शॉकर का कुछ पार्ट है अंदर वाला वो रिप्लेस करेंगे। तो चलिए फटाफट से शॉकर को ओपन कर लेते हैं और कुछ देर के लिए रख देते हैं, इससे ऑयल वायल बाहर निकाल के। तो गाइस देखिए हैंडल का हमने नया बोल्डेसर डाल के सभी पार्ट को परफेक्ट सेटिंग कर दिए हैं। और हैंडल का काम मेरा फाइनली हो चुका है कंप्लीट। अब जो है काम करना है मेन शॉकर का। तो शॉकर का देखिए सभी पार्ट को हम परफेक्ट अच्छा से ओपन करके सभी पार्ट को एक एक करके हम क्लीन कर दिए हैं। ये रहा हमारा शॉकर पाइप, ये रहा दोनों, इसको आप तो प्लंजर बोल सकते हैं या फिर शॉकर का फ्रंट शॉकर का इसको हाइड्रोलिक बोल सकते हैं। दोनों स्प्रिंग है, दोनों बूस है, इधर छोटा छोटा स्प्रिंग रखा हुआ है, 2 वार्सल है। सभी पार्ट को क्लीन कर लिया। एंड शॉकर के अंदर हम देखिए वार्सल शॉकर के अंदर में, एक वार्सल इसके अंदर है, एक वार्सल इसके अंदर है। शॉकर के अंदर वाले लेग को हमने प्रॉपर अच्छा से चेकअप किया, इंस्पेक्शन के। लेग के अंदर कोई भी खरोच नहीं है। उसके साथ साथ लेग के अंदर इस तरह से पाइप डाल के चेकअप करना है। शॉकर हमारा कहीं अटक तो नहीं रहा है, तो देखिए शॉकर हमारा कहीं नहीं अटक रहा है, परफेक्ट वर्क कर रहा है। अब बात कर ले तो फ्रंट शॉकर से ढुप ढुप का साउंड क्यों आता है। इससे पिछले हम कई वीडियो ने बताए हैं जिसमें आपको शॉकर हाइड्रोलिक के अंदर जुगाड़ करना रहता है, जिसको हम प्लंजर बोलते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर जुगाड़ टेक्नोलॉजी नहीं करेंगे। मेन जो इसका मेन फोकस है वो पार्ट को हम रिप्लेस करेंगे। तो आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। ठीक है, फ्रंट शॉकर को सभी पार्ट को हम पार्ट बाय पार्ट ओपन कर लिए, वॉश भी कर लिए।
अब बात कर ले तो शॉकर में साउंड आते रहता है, वो उस टाइम में प्लंजर से आते रहता है। इस तरह से गैपिंग आ जाएगा या इसका कहीं से कट जाएगा या फिर ये रबर प्रॉपर काम नहीं करेगा, जिसके वजह से फ्रंट शॉकर में प्रॉपर फ्रंट शॉकर से ढूब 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 या झरझर झरझर का नॉइज आते रहता है। तो उस टाइम अगर आपके बाइक में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो दोनों का दोनों आपको प्लंजर असेंबल रिप्लेस कर देना, साउंड आपका 100% रिमूव हो जाएगा। इससे पिछले वीडियो में बतलाए थे कि इसके अंदर जुगाड़ करना है, तो इस वीडियो के अंदर जुगाड़ नहीं करेंगे। पहले प्लंजर नहीं मिल रहा था, अब ये प्लंजर मिला है भाई काफी मुश्किल से। उसके बाद बात कर ले तो दूसरा मेथड ये है कि फ्रंट शॉकर के अंदर देखिए, शॉकर पाइप के अंदर एक बूश लगा है। अगर इस बूश में आप उंगली डाल के इस तरह चेकअप पे देखिए, बूश इसका मूव करते रहता है, तो उस टाइम आप उस बूश को तो भाई पाइप नहीं रिप्लेस करेंगे, और साउंड आ रहा है पाइप नया डाल देंगे तो भी साउंड रिमूव नहीं होगा। मैन जो खेल वेल रहता है वो प्लंजर का रहता है। तो अभी बूश ढीला है, पाइप खराब नहीं है, तो बूश को नॉर्मल आप हैमर लेकर के इस तरह से कोरी पे दबाव डालना है। देखिए अपाची भाई, जिस भाई के पास अपाचे बाइक है उसके पास वीडियो भाई जरूर से शेयर कर दीजिएगा, ताकि उसके बाइक में अगर ऐसा प्रॉब्लम रहेगा शॉकर रिप्लेस करने से बजाय इस तरह से जुगाड़ करेगा तो साउंड रिमूव हो जाएगा। देखिए बूश को हम थोड़ा जाम कर दिए, अब मूव नहीं कर रहा है। इसी तरह से दोनों पाइप में चेकअप करना है। देखिए दोनों का दोनों पाइप में इसका बूश जो है उंगली से मूव कर रहा है, तो अभी क्या करना है, दोनों पाइप का बूश को आपको थोड़ा जाम करना है। दोनों बूश को जाम कर दे, परफेक्ट जाम हो गया, पाइप अभी खराब नहीं है। अब बात कर ले प्लंजर मिलेगा कहाँ, तो देखिए ये टीवीएस का दोनों जेन्युइन पार्ट है, जिसका एक सेट का प्राइस है 482 रुपया। यहाँ पे मार्कर से भाई प्राइस लिखा है, क्योंकि पुराना प्राइस जो होगा ना 2016 का ही पैकिंग है, तो पुराना प्राइस कम होगा। अभी 2025 का जो प्राइस है 482 रुपया है, तो न्यू प्राइस डाल दिया है। एंड अपाची का यहाँ पे लिखा हुआ है, और किट असेंबल फ्रंट फ्रोक यहाँ पे लिखा है, और ये इसका पार्ट नंबर है। आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या पार्ट है। देखिए इसके अंदर आपको मिल रहा है फ्रंट हाइड्रोलिक, उसके साथ साथ इसका ये पार्ट मिल रहा है, एलकी बोल्ट मिल रहा है। यही मेन जो है ना इसका रबर सब, देखिए ये रबर सब खराब होने की वजह से फ्रंट शॉकर से ढुब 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 झरझर झरझर का साउंड आते रहता है। तो आपको एक बार फ्रंट हाइड्रोलिक को आपको जरूर से रिप्लेस करना है। एंड एक काम इसके अंदर ये भी करना है, न्यू वाले ने, पुराना वाले में नहीं बोल रहा हूँ, इसके अंदर 2 होल है ना, एक होल को थोड़ा लेंथ को थोड़ा लंबा कर देना ड्रिलिंग से छेद करके, तो एक होल को थोड़ा हम गैप को थोड़ा लंबा कर देते हैं। ये दोनों है पुराना वाला प्लंजर, और ये है ब्रांड न्यू प्लंजर। तो अभी क्या किए, ब्रांड न्यू प्लंजर के अंदर कंपनी से एक ही होल होके आया था। यहाँ पे देखिए 2 होल था, इस तरह से बिल्कुल सुई बराबर का 2 होल था। एक नीचे वाले होल को हम थोड़ा लंबा कर दिया, वो भी आर पार किए हैं, 2 होल किए, ताकि आयल नीचे जाएगा तो प्रेशर थोड़ा टाइट बनेगा, जिससे शॉकर में ढुब ढुब या झरझर का नॉइज नहीं आएगा। और दोनों प्लंजर के अंदर, दोनों हाइड्रोलिक के अंदर इसी तरह से हमने होल किए हैं। उसके साथ साथ रबर को अच्छा से चेकअप करना है। और पुराना वाला प्लंजर देखिए यहाँ पे काफी ज्यादा कट गया है, देखिए इसके अंदर काफी ज्यादा फ्री प्ले है, जिसके वजह से शॉकर में ढो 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 झरझर झरझर का नॉइज आ रहा था। इसीलिए हमने दोनों प्लंजर रिप्लेस किया, और साउंड हमारा 100% रिमूव हो जाएगा। इस तरह से हमने 1-2 बाइक में एक्सपेरिमेंट भी किया, और साउंड हमारा 100% रिमूव हो जाता है। एसटीए का जेन्युइन सप्लाई देता है, ओरिजिनल में भी एसटीए का एलसी लगा रहता है, तो दोनों में एलसी सेटिंग करते हैं, पाइप को टाइट करते हैं। उसके साथ साथ इस बूस्ट को आप जरूर से चेकअप कर लीजिएगा, बूस्ट टाइट होना चाहिए। फटाफट से सेटिंग करते हैं। उसके बाद इसमें कितना ml ऑयल डालना है, कौन सा ऑयल डालना है, वो भी आपको कवर करेंगे, साउंड 100% रिमूव होगा। देखिए शॉकर के सभी पार्ट को हम परफेक्ट यहाँ पे टाइट कर लिए। अब बात कर ले शॉकर में कितना ml ऑयल डालना है। शॉकर के अंदर हम ऑयल नहीं डालेंगे, क्योंकि ऑयल पतला होता है और इंजन ऑयल थोड़ा गाढ़ा होता है। तो अभी हम बाइक में ब्रांड न्यू इंजन ऑयल इंस्टॉल करेंगे, वो भी 150 ml। देखिए ब्रांड न्यू इंजन ऑयल डाल रहे, शॉकर ऑयल नहीं डाले। इंजन ऑयल डालने से भी कोई दिक्कत नहीं, देखिए 150 ml, 150 ml या फिर 160 ml डाल सकते हैं। अगर ऑयल रिप्लेस कर रहे हैं तो 150 डालना है। अगर आप शॉकर पार्ट बाय पार्ट ओपन करके ऑयल डाल रहे हैं तो 160 ml डालना है। देखिए 160 ml ब्रांड न्यू इंजन ऑयल डाल दिए, और शॉकर पाइप को 1-2 बार ऊपर नीचे स्क्रॉल डाउन कर देना है, ताकि इसके अंदर से एयर बबल्स बाहर निकल जाए। उसके जस्ट बाद ये है फ्रंट शॉकर का स्प्रिंग। स्प्रिंग सबको अच्छा से चेकअप कर लेना है, स्प्रिंग परफेक्ट सही है। एक तरफ से कम लेंथ है, एक तरफ से ज्यादा लेंथ है, तो जिस तरफ से ज्यादा लेंथ है उसको रखना है नीचे के भाग में। देखिए यहाँ पे कम लेंथ वाले ऊपर रखना है। उसके जस्ट बाद ऊपर से एक आर्सल डालना है, एक ये बूस्ट डालना है। उसके जस्ट बाद आपको शॉकर को यहाँ पे टाइट कर देना है।
फिलहाल यहाँ पे चलिए सॉकर को हम अच्छा से टाइट कर देते हैं, करते हैं यहाँ पे। देखिए हमारा सॉकर देखिए परफेक्ट वर्क कर रहा है, स्मूथनेस वर्क कर रहा है। देखिए इस तरह से आप काम कीजिए तो फ्रंट सॉकर में कैसा भी साउंड होगा तो साउंड रिमूव हो जाएगा। और देखिए सॉकर हमारा परफेक्ट स्मूथनेस वर्क भी कर रहा है। इसी तरह से दोनों सॉकर में एल वेल डाल के सॉकर को बैक के अंदर कर देते हैं इंस्टॉल। अगर आप लोग भी फ्रंट सॉकर के साउंड से परेशान है तो इस ट्रिक का फॉलो कीजिए, साउंड आपका 100% रिमूव हो जाएगा। इसी तरह से और भी ढेर सारे नॉलेजेबल कंटेंट के लिए पेज पे नया है तो फॉलो कर लीजिए, चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।